अस्सलाम वालेकुम, अजान दे दें। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू ला शरीक लहू व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुहू أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب غم اور خوشی اور خوف اور امید یہ انسانی طبیعتوں پر مختلف رنگ میں اثر انداز ہوتے ہیں. بعض انسانوں کے دل چھوٹے ہوتے ہیں, ان کا ظرف کم ہوتا ہے, ان کے حوصلے پست ہوتے ہیں, ان کو خوف و ہراس بالکل مایوس کر دیتے ہیں, اور جو ان کی مخفی طاقتیں خدا تعالیٰ نے ان کو عطا کی ہوئی ہیں وہ خوف و ہراس کے نتیجے میں مختل ہو جاتی ہیں, ایک جمود طاری ہو جاتا ہے, اور جو رہی صحیح طاقت عام حالات میں انسان مختلف رنگ میں استعمال کر سکتا ہے اس کی بھی ان کو استطاعت نہیں رہتی. اسی طرح چھوٹے دل اور چھوٹے حوصلے کے لوگوں کو خوشی بھی پاگل کر دیتی ہے, وہ اپنی حیثیت سے بڑھ کر چھلانگیں لگانے لگتے ہیں, اپنی طاقت سے بہت بڑھ کر اپنے متعلق گمان کرنے لگتے ہیں, جو کچھ ان کو ملنا ہے اس سے کئی گنا زیادہ امیدیں لگا بیٹھتے ہیں, اور یہ کیفیات زندگی کے ہر شعبے میں یکساں عمل کر رہی ہیں. بعض اسی قسم کے تجارت کرنے والے ابھی تجارت کا منافع تو دور, تجارت کے ابتدائی اقدام بھی ابھی نہیں کیے ہوتے, تو بڑے بڑے منافعوں کی توقع رکھ کر اصل زر میں سے خرچ شروع کر دیتے ہیں. ایسے لوگ اکثر دنیا میں الا ماشاءاللہ جس میدان میں قدم رکھتے ہیں ناکام رہتے ہیں. اس کے برعکس بعض لوگ ایسے ہیں جن کو خوف و ہراس اور خوشی اور امیدیں بالکل مختلف قسم کے پھل عطا کرتے ہیں. خوف کے نتیجے میں ان کی مخفی طاقتیں جاگ اٹھتی ہیں, وہ اس خدا تعالیٰ کی عطا کردہ عظمتیں جو ان کے سینوں میں خابیدہ تھیں انہیں ہوش آ جاتی ہے, ان کو اپنی حیثیت کا پتہ چلتا ہے, ان کے اندر ولولہ پیدا ہوتا ہے, ان کے اندر جرأت زور مارنے لگتی ہے, اور وہ بڑی جرأت اور بہادری کے ساتھ ہر چیلنج کو قبول کرنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں. خوشی ان کو تسکین تو بخشتی ہے لیکن پاگل نہیں کر دیتی, امید ان کو نئی زندگی کا پیغام تو دیتی ہے لیکن عمل سے غافل نہیں کرتی. دنیا کی مختلف قوموں میں بھی اس قسم کے مزاج پائے جاتے ہیں اور افراد میں بھی, لیکن استثناء سب جگہ موجود ہیں. قرآن کریم اس مضمون کو اس طرح دو حصوں میں تقسیم فرماتا ہے کہ کفار کی طرز عمل مومنوں کی طرز عمل سے بالکل الگ اور ممتاز کر کے دکھاتا ہے. قرآن کریم کے نزدیک ایمان اور کفر بھی دو گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں, اور ان میں بھی وجہ امتیاز تمہیں یہی دکھائی دے گی
कि काफिर के दिल पर खौफ हिरास और असर करते हैं और मोमिन के दिल पर और, काफिर को खुशियां और पैगाम देती हैं और मोमिन को और ये एक ऐसा गालिब रंग है, ये एक ऐसी गालिब तकसीम है कि काफिर खा इनफरादी तौर पर जुर्रतमंद और बड़े हौसले का भी हो, खा कौमी लिहाज से इनकार करने वालों का कौमी किरदार इसी मज़मून में मुख्तलिफ असर दिखा रहा हो, लेकिन जब ये लोग यानी अन्नास दो हिस्सों में बंटते हैं कुफ्र और ईमान के लिहाज से, कुछ इनकार करने वाले बन जाते हैं और कुछ ईमान लाने वाले, तो कुरान करीम के बयान के मुताबिक ये तकसीम उनके ऊपर इस तरह गालिब आ जाती है कि हर इनकार करने वाले का ये किरदार बन जाता है और हर ईमान लाने वाले का वो किरदार बन जाता है। चुनांचे कुरान करीम फरमाता है कि ये जो मुनकरीन हैं इनका किरदार है जब इनके ऊपर मजहबी तौर पर कोई इब्तला आता है या कोई मायूसी का दौर आता है, कोई खौफ का दौर आता है, तो यऊसुन कफूर, वो मायूस भी हो जाते हैं और नाशुक्री की बातें भी शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं ये कैसा खुदा है उसने हमें छोड़ दिया, ये कैसा खुदा है जिसने अपने वादे पूरे नहीं किए, यूं ही फर्जी बातें हैं, यूं ही किस्से हैं। गोया बुनियादी तौर पर अदम ईमान के नतीजे में इनकार पैदा होता है और इनकार बाद हालतों में नंगा हो जाता है, खुसूसन खौफ और हिरास के वक्त। दूसरी सूरतों में भी खुदा ताला फरमाता है जब उनको खुदा ताला कोई नेमत अता करता है मुनकरीन को जो खुदा पर ईमान नहीं रखते, उसकी कुदरतों पर ईमान नहीं रखते, वो क्या हो जाते हैं, फरहुन फखूर, छोटी सी बात पर उछल जाते हैं और ताली शुरू कर देते हैं और फख्र शुरू कर देते हैं। इसी तरह दूसरी बहुत सी आयात में खुदा ताला ने कुफार के किरदार को बहसियत कुफार नुमायां तौर पर अलग करके दिखाया है और उसके मुकाबले पर मोमिनों के किरदार को इस तरह वाज़ेह फरमाया कि हर गम उनको नए हौसले अता कर देता है, हर इब्तला उनको नए अज़्म बख्श जाता है। जब उनके ईमान पर आजमाइश होती है फ़ज़ादहुम ईमाना, वो अजीब आजमाइश है कि बजाय ईमानों को कम करने के उनके ईमानों को बढ़ा जाती है, और जब वो खुश होते हैं या खुदा ताला की अनायात से हिस्सा पाते हैं तो फ़ख्र और ताली की बजाय और झुक जाते हैं अपने रब के हुजूर और उनमें आजजी और इनकिसारी पैदा हो जाती है। चुनांचे अमली दुनिया में आ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के दौर में इस कसरत से इन दोनों उमूर के मुशाहदे किए हैं दुनिया ने कि हैरत होती है। बड़े बड़े ताकतवर दुश्मन मामूली से नुकसान के ऊपर भी दिल छोड़ जाते रहे और वो लोग भी जिनके हौसले अरब में मशहूर थे, जो शेर कहा कि जिनके शायर अपनी कौमों अपने हम कबीलों की तारीफ में बड़े बड़े कसीदे लिखते रहे कि कोई खौफ कोई मुसीबत कोई बला उनको मायूस नहीं करती, वो किसी वक्त भी किसी आजमाइश में पढ़कर भागने का नाम नहीं जानते। और वाकयातन जहालत के ज़माने में उनके यही हाल था, लेकिन कुरान करीम का ये फैसला बहरहाल अटल फैसला था, उसने लाजमन पूरा होना था। चुनाचे बड़े बड़े बहादुर उनके बड़े बड़े अजीम कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जब इस्लाम के लश्करों के मुकाबले पर आए हैं तो अपनी ज़ाहरी अजमत के बावजूद अपनी अददी बरतरी के बावजूद अपनी फ़नी सलाहियतों में फोकियत रखने के बावजूद जब ज़रा सा उनको शिकस्त का एहसास पैदा हुआ तो इस तरह मैदान छोड़कर भागे हैं कि गोया उनके पाँव ही नहीं थे कभी। नहायत ही जलील बुजदिल कौमों की तरह उन्होंने नमूने दिखाए हैं। जंग अहज़ाब से ज़्यादा और क्या मिसाल आपको मिल सकती है कि चंद
मामूली तादाद में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम घिरे हुए, और हालत ये थी कि अगर वो खंदक ना खोदते तो बज़ाहिर दुनिया के लिहाज से किसी किस्म के उनके बचने का कोई सवाल ही नहीं था, दुनिया यानी दुनियावी पैमानों के लिहाज से। ये मजबूरी की इंतहा थी जो खंदक खोदी है, और उसी खंदक के अंदर रहने वाले दुश्मन मौजूद थे उसी जगह, जो हर वक्त पीठ की तरफ से चुरा घोंपने के लिए तैयार खड़े थे। इंतहाई कमज़ोरी की हालत थी, इतनी कमज़ोरी की हालत कि कुरान करीम फरमाता है कि जो लोग कमज़ोर थे, जो सही ईमान नहीं रखते थे, जो मुनाफिक थे, उनकी आँखें पथरा गई थी, और फरमाता है उनकी आँखें इस तरह फिर रही थी जिस तरह मौत की गशी के वक्त आँखें फिर जाती हैं। और उसके मुकाबले पर मोमिनों का ये हाल था, फ़ज़ादा हम ईमाना, उनका ईमान बढ़ रहा था। वो कहते थे हाँ, इसी किस्म के हमें वादे दिए गए थे, इसी वक्त का हम इंतज़ार कर रहे थे, तो जिस खुदा ने ये वादे पूरे कर दिए वो दूसरे वादे भी पूरे फरमाएगा। और दूसरी तरफ वो सारे अरब कबाइल में से चीदा कबाइल में से बड़े बड़े चोटी के जवान और बड़े बहादुर लोग जो मदीने को घेरे हुए थे, एक मामूली से वाक़या से उनके इस तरह पांव उखड़े हैं और इस अफरा तफरी से वो भागे हैं उस जगह से, कि रवायात में आता है कि बाज़ जंगजू अपने ऊँटों के घुटने खोलना भूल गए और सवार होकर उनको इतना मारा भगाने के लिए कि अदमुआ कर दिया, लेकिन वो ऊँट भाग ही नहीं सकता था क्योंकि उसके घुटने बंधे हुए थे, और बाज़ सवारियों को बांधा हुआ था, उनको भगाया, जब वो नहीं भागी तो उनको खुद अपने हाथ से मार दिया गुस्से में आके। हर तरफ भगदड़, हर तरफ अफरा तफरी मच गई थी, आनन फानन, एक बहुत ही अजीम शान लश्कर जो 10,000 से ज़ायद की तादाद में था, वो आधी रात के वक्त भागना शुरू हुआ, और सुबह की सफेदी से पहले पहले उसका कोई नामो निशान सवाए उन खंडरात के जो ऐसे लश्कर पीछे छोड़ जाया करते हैं बाकी नहीं बचा था। और बड़े बहादुर लोग थे, कोई नहीं कह सकता कि अरबों में बहादुरी नहीं थी। ऐसे ऐसे शानदार कसीदे उन्होंने अपने जंगी किरदार के मुतालिक लिखे हैं कि फ़ख्र के साथ उन्हें खाना काबा में लटकाया गया था, सुनहरी हरूफ में लिखा गया था। लेकिन क़ुरान में जो अल्लाह ताला ने तकदीर बयान फरमाई है वो अटल थी, उसने बहरहाल पूरा होना था। इसलिए दुनियावी जितने भी तभी मुहर्रिकात हैं वो नाकाम हो गए, कौमी मुहर्रिकात सारे नाकाम हो गए, और कुफ्र और ईमान में जब कौमें बटी हैं तो कुफ्र के मुकद्दर में बुजदली, भागना, मायूस होना और गम के से कुल्लियतन मगलूब हो जाना, यही लिखा गया। और उन्हीं लोगों में से थे वो जो ईमान लाए थे, और उनमें से कमज़ोर हिस्सा थे। और कुरान करीम से भी साबित है, तारीख भी इसकी गवाह है कि उन बड़े लोगों में से पहले नहीं आए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, बल्कि छोटे और कमज़ोर लोगों में से, जिनको वो अपनी नज़र में अर्ज़ल समझा करते थे। और इनके अंदर खुदा ताला ने वो किरदार एक पैदा कर दिया कि उनको गम भी हौसले अता करने लगा, उनकी खुशियाँ भी उनके दिल बढ़ाने लगीं, एक बिल्कुल नई कौम वजूद में आई है। तो आज जमात अहमदिया जिस दौर में से गुज़र रही है, ये वही हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अव्वलीन ग़ुलामों का दौर है जो दोहराया जा रहा है। आखरीन का ज़माना आपने पाया है, लेकिन मोमिन और काफिर, ईमान लाने वाले और कुफ्र करने वालों की सिफात उसी तरह हैं, उनमें कोई तब्दीली नहीं। चुनांचे अल्लाह ताला का सलूक भी बिल्कुल उसी तरह है। ये वजह क्या है? सवाल ये है कि जब इंसानी फितरत उसी तरह रहती है, इंसानी मिजाज में ख़ास पुख्तगी पैदा हो चुकी होती है, तो ये किरदार में तब्दीली क्यों आती है? कमज़ोर लोग अचानक क्यों अजीम किरदार का नमूना दिखाने लगते हैं? जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ईमान उसकी वजह है,
ईमान के नतीजे में बुजदली या खौफ का निशान बाकी रह ही नहीं सकता, क्योंकि ईमान बिल्ला का मतलब यह है, अगर वो ईमान हकीकी हो, कि एक मुख्तदर हस्ती हमारे पास मौजूद है, हर वक्त हमारे साथ है, वो वादे झूठे नहीं करती, वो अपने प्यार का मुजाहरा करने वाली हस्ती है, और वो ऐसी हस्ती नहीं जो इस दुनिया में ख़त्म हो जाए, उस दुनिया की भी मालिक है। जिस तरह इस दुनिया में टैरिफ के कवानीन होते हैं और एक मुल्क से दौलत दूसरे मुल्क में मुंतकिल नहीं हो सकती, तो एक खौफ रहता है कि इस मुल्क में इनकलाब आ जाएगा तो वहाँ जाके क्या करेंगे। लेकिन खुदा ताला की हस्ती ऐसी है, और ईमान मोमिन को ये बताता है कि इस दुनिया का भी वो मालिक है, उस दुनिया का भी मालिक है। ये हो ही नहीं सकता कि तुम खो और उसे दोबारा ना पाओ। मौत भी तुम्हें महरूम नहीं कर सकती किसी चीज़ से। ये ईमान है, और ईमान की वसतें हैं, जितनी जितनी वसतें अता होती चले जाएं, उतना ही मोमिन का किरदार बदलता रहता है। और दूसरे ये कि मोमिन अपनी ज़ात पे भरोसा नहीं करता, ईमान के नतीजे में उसकी तवज्जो दुआ की तरफ मायल होती है, और दुआ एक ऐसी इकसीर है जो हर बीमारी का इलाज हो जाती है। दुआ के नतीजे में उसके खौफ भी दूर हो जाते हैं, और उसकी उम्मीदें और खुशियों में भी मतानत आ जाती है। उसके खौफ और खुशियाँ ना उसकी खुशियाँ और उसकी उम्मीदें उसके अंदर आला किरदार पैदा करती हैं, बजाय छुटपने के, बजाय तंग दिली या कम हौसलगी के। उन खुशियों के नतीजे में उसे सकीनत मिलती है, नए अजमत आ होते हैं, नई हिम्मतें मिलती हैं। चुनांचे कुरान करीम ने खुद इस राज को बयान फरमाया कि असल वजह मोमिन के किरदार की अजमत की ये है कि यदऊन रब्बहुम खौफ़ व तमाम व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िकून, कि वो अल्लाह को याद करते रहते हैं। यदऊन रब्बहुम, हर वक्त खुदा को बुलाते रहते हैं, खौफ़ व तमाम, खौफ की हालत हो तब भी वो खुदा को बुलाते हैं, तमा की हालत हो तब भी खुदा को बुलाते हैं। और ईमान के नतीजे में जिस हस्ती की अजमतों को वो पहचान जाते हैं, उससे हर ज़रूरत की चीज़ वो मांगने लगते हैं। खौफ हो तो वो ताल्लुक़ जोड़ते हैं और यकीन रखते हैं कि वो उसके खौफ उनके खौफ दूर करने के लिए उनकी तरफ आ रहा है, बल्कि बसा औक़ात यूँ नज़र आता है जैसे देख रहे हों उसको अपनी तरफ आते हुए। और जब खुशियाँ अता करता है, नेमतें अता करता है, उम्मीदें बनती हैं, तो फिर भी वो रब को बुलाते हैं और कहते हैं हमने अपनी तरफ से कुछ भी नहीं पाया, तूने अता किया है और तू ही बरकतें अता करेगा, तू ही हमें रास आएगा, वरना रास भी नहीं आएगा। तो कामिल इज़्ज़त पैदा हो जाता है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के में दाखिल हो रहे थे, तो यही यदून रब्बहुम खौफ़ व तमान का नज़ारा हमने देखा, यानी इसके दूसरे पहलू का, कि जिस वक्त खुदा ताला ने आपको उम्मीद दिलाई अजीम फतह की, बल्कि फतह आपके कदम चूमने लगी, उस वक्त बजाय फ़ख्र के, बजाय ताली के, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हाल में मदीने में दाखिल हुए हैं कि दुआ से रोते रोते आपकी हिचकी बन गई थी, और झुकते झुकते खुदा के हजूर सर कुजावे से जा लगा था। वो जो ऊँट पर डाली जाती है काठी, जो भी उसको कहते हैं, उस ऊँट की पीठ से सर लग गया था इनकिसारी और खुदा के हजूर झुकने और तजर्रो के नतीजे में। कभी दुनिया में किसी कौम ने किसी फातह को इस शान के साथ किसी मफ्तू शहर में या मुल्क में दाखिल होते नहीं देखा। तो वो लोग जो हर हालत में अपने रब को बुलाते हैं, ये उस रब का ही फैज़ है कि उन्हें ये अजमत किरदार अता होती है। इसीलिए मैं जमात को जब दुखों की तरफ मुतवज्जे करता हूँ, किस हालत में जमात गुजर रही है, तो एक लम्हा के लिए भी मुझे खौफ नहीं होता कि इससे नऊज़ बिल्ला मिन ज़ालिक जमात में मायूसी पैदा होगी, और ना कभी हुई है। बल्कि जब मैं तफसील से आगाह करता हूँ जमात को कि किन मसाइब में से जमात गुजर रही है, क्या क्या खतरात इसको दरपेश हैं, कैसे कैसे मजालिम का निशाना बन रही है, तो
हर दफा जमात के अंदर एक नया आज़म पैदा हो जाता है, नया हौसला पैदा हो जाता है, नई हिम्मतें खुदा तआला की तरफ से अता होती हैं, कुर्बानी के लिए नए जज्बे उनके दिलों में बेदार होते हैं। और एक वाकया मेरे इल्म में नहीं आया सारी दुनिया के एमजीओ में कि इन बातों को सुनकर कोई खौफ से पीछे हट गया हो या गम से ऐसा मगलूब हो गया हो कि पहली ताकतें भी उसके हाथ से जाती रहें। वरना दुनिया के हालात में तो गमों के नतीजे में फालिज भी हो जाते हैं, दुनिया के हालात में तो गमों के नतीजे में रही सही ताकतें भी इंसान की सलब हो जाया करती। और उसके बरक्स जब मैं खुशियों की बातें बताता हूँ तो उस वक्त भी मुझे यकीन होता है कि एक भी अहमदी ऐसा नहीं होगा सारी दुनिया में जो इन बातों को सुनकर झूठे इत्मीनान में दाखिल हो जाए, उसको ये गलत फहमी पैदा हो जाए कि बस हमने सब कुछ पा लिया, अब जिद्दोजहद की ज़रूरत नहीं, अब सारी खुदा की तरफ से हमें ताकतें मिल गई हैं, जो होना था वो हो चुका, या फख्र करने लग जाए या ताली में मुबतला हो जाए, वो समझे कि हम ये फजीलतें रखते हैं, यह गलत फहमी में मुबतला हो जाए कि ये मेरी ज़ाती कमाई है। बल्कि जब खुशियों की खबरें भी मैं बताता हूँ तो जैसा कि कुरान करीम ने फरमाया है, मुझे उस वक्त यकीन होता है कि खुशियाँ और फतूहात जमात अहमदिया के दिल में मज़ीद इज्ज़ और इनकसार पैदा करती हैं, ज़्यादा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं पहले से। हर एक उनमें से जानता है कि ये हमारी ज़ाती खूबी की बिना पर नहीं बल्कि महज अल्लाह का एहसान है और उसकी रहमत है। इसलिए हमारे लिए तो हर हाल में फतह मुकद्दर हो गई है, हमारे खौफ भी नेमतें बन के आते हैं, हमारी उम्मीदें भी नेमतें बन के आती हैं, हमारे गम भी नेमतें बन के आते हैं और हमारी खुशियां भी नेमतें बन के आती हैं। यह है ईमान का नतीजा और ईमान की तासीर जिसको आज लखू खा अहमदी हर रोज अपनी जिंदगियों में मुशाहदा कर रहे हैं। और इसके अलावा फिर खुदा के वादे हैं, यानी ये तो ऐसी कैफियात हैं जिनमें से हम गुजर रहे हैं वारदात के तौर पर, जो हमारे दिल की हमारे दिमागों की कैफियात हैं, लेकिन इन बातों से ख़त नज़र इन सब के अलावा अल्लाह ताला के वादे हैं उसकी नुसरत के, उसकी रहमतों और उसकी बरकतों के, और उनको भी हम आसमान से नाजिल होता देख रहे हैं। इन दोनों का आपस में ताल्लुक़ भी बन जाता है। जब मोमिन को गम पैदा मिलता है तो जैसा कि मैंने बयान किया उसकी कुर्बानी का मादा बढ़ जाता है, जब अल्लाह ताला की तरफ से नेमत मिलती है तो नया हौसला आ जाता है और यकीन कर लेता है कि हम जो कुर्बानी भी खुदा की खातिर करते हैं उसके नतीजे में इस दुनिया में भी अजर पाने लग जाते हैं, तो फिर भी उसकी कुर्बानी का मादा बढ़ता है और अल्लाह के फजल की तकदीर उसके अलावा भी जारी होती है उसके लिए। उनके मसाइल आसान हो जाते हैं, उनकी मुश्किलात दूर हो जाती हैं, गैर मामूली हालात में अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं जो आम हालात में इंसान सोच भी नहीं सकता। और फिर जब गौर करता है कोई कि ये कैसे चीज़ मिली तो हैरत से देखता है कि वाकईतन सिवाय इसके कि खुदा की तकदीर काम कर रही हो हमें ये मिलनी नहीं चाहिए थी। चुनाचे मसलन इस्लामाबाद जमात इंग्लिस्तान के लिए एक यूरोपियन मरकज़ के तौर पर लिया गया, मेरे साथ इस सिलसिले में कई महीने तक चौधरी अनवर अहमद साहब कहलों, आफ्ताब अहमद साहब और अरशद बाकी साहब ने मेहनत की, जगहें तलाश की, कई जगह दिल भी आ जाता रहा, कई जगह सौदे भी हो गए, लेकिन ऐन आखिरी वक्त में आकर कोई ना कोई वजह ऐसी हो जाती थी कि या हमारा दिल उतर जाता था या जिससे ख़रीद रहे थे उसका दिल उतर जाता था। और जगह हम यही बयान किया करते थे कि ये जगह चाहिए, उससे मिलती जुलती कुछ थोड़ी सी मिलती थी मगर बिल्कुल ये जगह नहीं मिल सकती थी। और लोग बताते थे कि ऐसी जगह इंग्लिस्तान में, फिर आप कहते हैं लंदन के करीब, सवाल ही नहीं पैदा होता। और जब हर तरफ से मायूसी हो गई तब ये जगह अचानक सामने आई, तब इसका इश्तहार निकला, उससे पहले ये मार्केट में आई नहीं थी। और जब आई उस वक्त पता चला कि खुदा ताला क्यों हमसे ये खेलें खेल रहा था, उम्मीदें दिलाता था वापस ले लेता था, दिल आता था तो दिल उतार देता था, कभी हमारा कभी दूसरे फरीक का,
तो जब ये जगह सामने आई उस वक्त दिल ने गवाही दे दी कि हाँ ये हमारी है, और वो हमारी हो गई फौरन। और उसके नतीजे में बहुत सी बरकतें मिली हैं इस जमात को, नई वसतें मिल गई हैं। इतना तेज़ी के साथ इस्लामाबाद के फवायद इंग्लिस्तान की जमात महसूस करने लगी है कि अब यूँ लगता है कि इसके बगैर हम गुजारा कैसे कर रहे थे। चुनाचे और बातों के अलावा अभी जब बच्चियों की तरबियती क्लास लगी है तो 11 साल से लेकर 25 साल की बच्चियां, जिनकी माएँ हर वक्त फिक्रमंद रहती थीं कि इस्लामी माशरे का माहौल इनको नसीब नहीं है, कोई ऐसी जगह नहीं है जहां इनके अंदर खुद एतमादी पैदा हो, पता हो कि इस्लाम इनसे क्या तकाजे करता है, इनकी खातिर इस्लाम क्या क्या सहूलतें इनको मुहैया फरमाता है। कैद नहीं है इस्लामी ज़िंदगी बल्कि एक नेमत है। इस किस्म की बातें जब तक एक गालिब मुआशरे के अंदर कोई दाखिल होकर तजर्बे में से ना गुजरे, नहीं महसूस, नहीं यकीन कर सकता। अब नज़रियाती लिहाज से लाख इनको समझा दें, जब तक इस्लामी माशरे को कोई चखे ना, उस माहौल में से ना गुजरे, उसे मुयस्सर ही नहीं आ सकती ये बात। तो अब जब वहाँ तरबियती क्लास हुई है बच्चियों की, तो उसमें अल्लाह ताला के फजल से वो ऐसे सारे फवायद उनको मुयस्सर आ गए जो लंदन की मस्जिद में या किसी और जगह मुयस्सर आ ही नहीं सकते थे। दिन रात वहाँ ठहरना, बेहतरीन हॉस्टल खुदा ने बने बनाए दे दिए, खुले खेलों के मैदान, किसी पर्दे की ज़रूरत नहीं, वहाँ दौड़ती फिरती थी आज़ादी के साथ, तैराकी भी सिखाई गई उनको, उनको घुड़सवारी भी सिखाई गई, उनको तीरंदाजी भी सिखाई गई, उनको बंदूक चलाना भी सिखाया गया, उनको साइकिलिंग भी सिखाई गई। हर किस्म की जो दिलचस्पियाँ वो पहले देखा करती थीं कि गैर कौमें वो उनसे मज़े लूट रही हैं और हमारे लिए गोया हराम है, उनको बताया गया कि कुछ भी तुम्हारे लिए हराम नहीं, हाँ बात शरायत हैं, तुम्हारी पाकदामनी की हिफाजत की शर्त के साथ हर चीज़ तुम्हारे लिए जायज़ है। फिर हर किस्म के उलूम उनको दिए गए, घर गृहस्थी के तरीक उनको समझाए गए, कोई पहलू ऐसा नहीं रखा जिससे एक औरत की शख्सियत में हुस्न पैदा होता हो और वो उनको वहाँ देने की ना कोशिश की गई हो। मुतवाजन अहमदी खातून की शख्सियत जो हमारी मुस्तकबिल के बच्चों की ज़िम्मेदार है, उसकी तामीर करने में इस्लामाबाद ने 3 हफ्ते में एक ऐसा किरदार अदा किया है कि आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे इससे पहले। चुनाचे बाहर से आई हुई बच्चियाँ, सिर्फ इंग्लिस्तान से नहीं, यूरोप से, अमेरिका से, कनाडा से, उनकी तो आंखें खुल गईं बिल्कुल। मैंने बच्चियों से पूछा जब अलग अलग, तो बड़े बड़े दिलचस्प जवाब मुझे मिले हैं। एक बच्ची ने कहा कि मुझे तो अब मालूम हुआ है कि मेरा वजूद है क्या, अपनी ज़िंदगी का मकसद मुझे समझ आ गया है। एक बच्ची ने बताया कि नाउ आई नो वेयर आई बिलोंग। माँ बाप मेरे एमडी थे, एक तो उनके, एक वालिद तो उनके स्विस हैं जो ईसाइयों से मुसलमान हुए हुए, लेकिन उसने एक फिक्रे में बड़ी गहरी बात और बड़े प्यार की बात कह दी कि फॉर द फर्स्ट टाइम नाउ आई रियलाइज वेयर आई बिलोंग। माँ बाप अहमदी हैं मगर और उसी माहौल में पली हैं, अच्छे माहौल है, लेकिन इन 3 हफ्तों ने उसे बता दिया कि तुम कहाँ, किस जगह से ताल्लुक़ रखने वाली हो, क्या तुम्हारा मुकाम है, और जो पहली सारी ज़िंदगी के सबक उसको नहीं बता सके थे। और ऐसे ऐसे अजीब खतूत बच्चियों के मालूम हो रहे हैं, मौसूल हो रहे हैं कि हर रोज़ पढ़ के मेरा दिल हम्द और शुक्र से भर जाता है। वो कहती हैं कि हमें तो खुदा ताला ने बचा लिया है, आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि हमारे अंदर क्या इनकलाबात बरपा हुए हैं। अहमदियत से ताल्लुक, इस्लाम की मोहब्बत और ज़ाती वाबस्तगी, अल्लाह ताला से प्यार, ये सारी नेमतें हमें 2-3 हफ्ते में ऐसी मिल गई हैं कि बाद बच्चियों ने कहा है कि अब तो हम बेकरारी से अगले साल का इंतज़ार कर रहे हैं। हालांकि इससे पहले तासुर ये था मुंतज़मीन का कि 3 हफ्ते बहुत लंबा वक्त दे दिया गया है, ये इसमें तो बच्चियां बोर हो जाएंगी। तो बोर होने की बजाय वो अल्लाह ताला के फजल से ऐसे वलवले लेकर लौटी हैं कि हैरत होती है उनको देखकर कितनी जल्दी उनमें तब्दीली रुनुमा हुई। तो अल्लाह ताला ने जो ये वादा किया था
कि लिल्लज़ीन आसनू फ़ी हाज़िह दुनिया हसना व अर्दुल्लाह वासियतुन, उस वादे को हम हर जहत में पूरा होते देख रहे हैं। अहमदियों की नई नस्लें संवर रही हैं इस इब्तला के नतीजे में, उनके अंदर हर दिल में नई वुसअतें पैदा हो रही हैं, हर जहन में नई वुसअतें पैदा हो रही हैं, और ये वुसअतें हैं जो बाहर के लोग देख नहीं सकते अपनी कोताबीनी के नतीजे में। ये तो कोई साहिब ईमान ही है जिसकी नज़र देख लेती है इन चीज़ों को, या वो जिन पर जिनके दिल पर गुजरती है। और ये वुसअतें सारी दुनिया में तमाम अहमदियों को नसीब हो रही। फिजी में बैठे लोग जो दूर दराज एक जजीरा है, वो भी लिख रहे हैं कि इस इब्तला ने तो हमें अल्लाह ताला ने हमें नए हौसले, नए वलवले अता कर दिए हैं। अहमदियत के लिए खिदमत की जो तमन्ना पैदा हुई है, इससे पहले कभी नहीं हुई थी। अफ्रीका के बियाबान जंगलों में, और वो जिसे तारीख बर आज़म कहा जाता है, उनके तारीख तरीन गोशों से ऐसे ख़त आ रहे हैं कि जो इब्तला का हवाला देकर ये लिखते हैं कि ये इब्तला क्या आया है, हमें तो अल्लाह ताला ने रोशनी अता कर दी है, नया नूर बख्श दिया है, अब हम ये फैसला कर चुके हैं कि अपना सब कुछ खुदा की राह में लुटा देंगे। और बातों को छोड़ दीजिए, ये जो कल्बी कैफियात में वुसअतें नसीब हुई हैं और दिमागों में जो पाक तब्दीलियाँ पैदा हुई हैं, यही एक इतना अज़ीमुशान खुदा ताला का इनाम है कि यदूना रब्बहुम खौफ़ व तमान में जो खुदा ताला के नतीजे में जो खुदा ताला के वादे थे, उनको हम पूरा होते देख रहे हैं। और ज़ाहरी तौर पर जो लोग देखना चाहते हैं, उनके लिए अब तफसील से वक्त बयान करने का तो वक्त नहीं, मुख्तसरन मैं आपको बताता हूँ ऐसी चीज़ें जो सिर्फ ज़ाहरी आँख को नज़र आ सकती हैं। दुनिया के हर मुल्क में तबलीगी वुसअत पैदा हो गई है। दुनिया के हर मुल्क में बैतों का ग्राफ तदरीजन ऊंचा होना शुरू हो गया है, यानी इत्तेफाकी हादसे के तौर पर नहीं, बल्कि साल पहले सालों के मुकाबले पर नुमायाँ ऊंचा हुआ और फिर ऊंचा होता रहा, और हर अगला महीना पहले से ज़्यादा दाईन इल्लाह की रिपोर्टें लेके आ रहा है, और हर अगला महीना हमें बता रहा है कि हर मुल्क में खुदा ताला के फजल से तबलीग में वुसअत पैदा हो रही है, और हर मुल्क में नई जमातें कायम हो रही हैं, नए देहात खुदा ताला अता कर रहा है जहां इससे पहले कभी अहमदियत दाखिल नहीं हुई थी। और जब मैं हर मुल्क कहता हूं तो पाकिस्तान इसमें शामिल है। कोई दुनिया का ऐसा खिता नहीं जो खुदा ताला के इन फजलों से खाली हो। और वो ममालिक जहाँ पहले मिशन हमारे कायम थे, जहाँ मस्जिदें मौजूद थीं, वहाँ खुदा ताला बहुत ज़्यादा वसी ज़मीनें नई अता फरमा रहा है, नए मिशन अता कर रहा है, नई मस्जिदों की जगह अता कर रहा है। यूरोप में ही जो पिछले एक साल के अंदर नई वुसअतें मिली हैं, वो आप उनको देखें तो हैरान रह जाते हैं। हर मुल्क में खुदा ताला नए सामान पैदा कर रहा है नई जगहों के, और ये सिलसिला जारी है, अभी बंद नहीं हुआ। और फिर कुल्लियतन नए ममालिक में मिशन खोलने की खुदा तौफीक अता फरमा रहा है। नए जजीरों में, तो मैंने अभी बताया था कि फिजी के करीब एक जजीरे में, इससे पहले एक दफ़ा बता चुका हूँ, फिजी के करीब एक जजीरे में अल्लाह ताला ने अपने फजल से एक मुबल्लिग हमें अता कर दिया, और ऐसा खुदा ताला का तसर्रुफ हुआ कि उस उन एक साहब के ने मुझसे वक्त मांगा मिलने के लिए। उनको वक्त देने से दो दिन पहले मुझे इतला मिली फिजी से कि फलां जजीरा है और वहाँ मिशन अगर कायम हो तो बहुत अच्छी बात है, वहाँ ईसाई भी हैं और फलां फलां भी हैं, लेकिन कोई मुसलमान नहीं है। और साथ ही ये भी खुदा का तसर्रुफ है, उस जजीरे के मुतलिक एक मज़मून भी मुझे मिल गया। और दो दिन के बाद वो साहब जो मुलाकात के लिए आए, तो मुझे कहा कि मैं मशवरा करना चाहता हूँ। मैंने कहा क्या मशवरा? उन्होंने कहा जी मुश्किल ये है कि मुझे फलां मुल्क में नौकरी थी, बड़ी अच्छी थी, वहाँ से तो उन्होंने निकाल दिया है। यूनाइटेड नेशंस में मैंने दरख्वास्त की थी और यूनाइटेड नेशंस ने यह जवाब दिया है
कि फलां जजीरे में हमारे पास नौकरी है और कहीं नहीं है। मैंने कहा मशवरा, इसमें मशवरा किया तो अल्लाह ताला की अता है, मैं तो बैठा हुआ मुंतजर था कि खुदा को रास्ता दे तो हम वहाँ पहुँचें। तो जाओ और मुबल्लिग बनो वहाँ जाके खुदा की फजल से। चुनाचे वो उनको जाते ही खुदा ताला ने कैथोलिक ईसाइयों में से एक बड़ा अच्छा फल अता किया और उनके बीवी बच्चे पीछे गए तो उन्होंने उनकी बीवी बच्चों में तबलीग किया, वो पूरा ख़ानदान खुदा के फजल से अहमदी हो गया। मॉरिशस के करीब एक जजीरा, वहाँ खुदा ताला ने, वहाँ भी ईसाइयों में से और कैथोलिक ईसाइयों में से जो बड़ी बड़े शदीद हैं अपने मज़हब में, उनमें से एक नौजवान अता किया। फिर उसके साथ और बहतें शुरू हो गईं और अब उन्होंने इसरार किया है कि हमें फौरन मिशन कायम करके दिया जाए। चुनाचे मरकजी नुमाइंदा अब जाके वहाँ दौरा करेगा और उनको मिशन इंशाल्लाह लेके देगा। ब्राज़ील में बड़ी देर से हम मुंतज़िर थे कि वहाँ मिशन कायम किया जाए। जनूबी अमरीका में एक भी मिशन नहीं था जमात अहमदिया का, अगरचे अहमदी कुछ पहुँचे हुए थे लेकिन मिशन कहीं कायम नहीं था। चुनाचे खुदा के फजल से ब्राज़ील में पहला मिशन कायम हो गया है और अब हम वहाँ वसी ज़मीन की तलाश कर रहे हैं जहाँ इंशाल्लाह नहायत ही शानदार मस्जिद और मिशन हाउस कायम होगा। बल्कि अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए तो इरादा यह है कि इतनी वसी ज़मीन हो कि बहुत से अहमदी ख़ानदानों को भी वहाँ आबाद किया जा सके, एक अहमदी गांव बन जाए, और इम्कानात वहाँ हैं इसके। तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐसी फजलों की बारिश हो रही है, ऐसे एहसानात खुदा नाज़िल फरमा रहा है हम पर कि हर रोज़ हम खुदा के इस वादे को पूरा होते देखते हैं कि इन्ना अर्दुल्लाह वासियतुन। आम ज़मीनें दुनिया की तो दो तरफों में फैलती हैं लेकिन खुदा की ज़मीन तो शश जहात में फैल रही है। हर लिहाज से, हर पहलू से खुदा की ज़मीन में को हम वसत पज़ीर होता देख रहे हैं। इस्लामी ममालिक से नए राबते पैदा हुए जहाँ सबसे ज़्यादा कोशिश की गई कि इस्लामी ममालिक हमसे बज़न हो जाए। और अल्लाह ताला के फजल से मैं आज ही आपको एक अजीम खुशखबरी सुनाता हूँ कि जनीवा में जो ह्यूमन राइट्स सब कमीशन इस मसले पर गौर कर रहा था कि मजहबी तौर पर जमात अहमदिया को मुसलमान कहलाने के हक़ से महरूम करके इन पर ज़ुल्म किया गया है और इसी तरह दीगर मजहबी बुनियादी हकूक़ छीन कर इन पर ज़ुल्म किया गया है। वहाँ ये मामला ज़ेर गौर था काफ़ी अरसे से। जमात इंग्लिस्तान के कई मुखलसिन इसमें हिस्सा ले रहे थे और भी जहाँ तक हमारा बस चला हमने कोशिश की। तो कल रात मुझे फ़ोन पर वहाँ इतला मिली है कि जो रेजोल्यूशन पास हुआ है उसमें इस्लामी मुल्कों ने हमारी तायद की है और ये मौजज़ा है खुदा का अज़ीम शान कि जिनको हमसे छुड़ाने की कोशिश की जा रही थी वो खुलम खुला पाकिस्तान की कंडेमनेशन में, इस मामले में कंडेमनेशन में कि तुम इनको गैर मुस्लिम क्यों कह रहे हो, वो खुलम खुला खुदा ताला के फजल के साथ आगे आ गए हैं। और दो ममालिक जिन पर दबाव था बड़ा शदीद अपनी हुकूमतों का यानी पाकिस्तान की वजह से, वो उस मौके पर उठ के बाहर चले गए कि हमें ये वोट ना देना पड़े कि पाकिस्तान ठीक कर रहा है। कौन कौन से जिहाद हैं बताइए जिनमें खुदा नई वसतें अता नहीं कर रहा। बाद इस्लामी ममालिक से रबता हुआ है अल्लाह के फजल से मेरा और उनके सरकर्दा लोगों ने वादे किए हैं कि हम इन गलत फहमियों को दूर करने में तुम्हारी मदद करेंगे। और वाकयातन जमात अहमदिया पर शदीद ज़ुल्म हुआ है, इस्लाम की सफ़े अव्वल की मुजाहिद जमात है और इसे इस्लाम दुश्मन की ताकत के तौर पर पेश किया जा रहा है। बड़ी अंधेर नगरी है। तो हर सिमत में खुदा ताला हमारी ज़मीनों को वसतें अता फरमाता चला जा रहा है। ऐसी ज़ुबानों में इस्लामी लिटरेचर तैयार करने की तौफीक मिली है और यह बड़ी जल्दी अब इंशाल्लाह बढ़ जाएगी, जिनमें कभी कुछ नहीं था। पहली मर्तबा खुदा के फजल से बिल्कुल नई ज़ुबानों में इस्लामी लिटरेचर और बड़े बड़े वसी इलाक़ों से तल रखने वाली वो ज़ुबानें हैं, उनमें खुदा ताला ने तौफीक बख्शी है पैदा करने की। और अब वो चूँकि बयक वक्त बहुत सा काम शुरू हुआ है और पुख्तगी के करीब है, इस वक्त नज़र नहीं आ रहा क्योंकि फल जब तक पके ना, खा लाखों की तादाद में लगा हो
मार्केट में तो नजर नहीं आया करता, लेकिन जब पक जाएगा तो अचानक हर तरफ आपको उस फल की खुशबू, उसका रंग रूप, उसके मजे हासिल होने शुरू हो जाएंगे। प्रेस की तहरीक की गई थी, 1.5 लाख पाउंड की तहरीक की थी और अल्लाह ताला के फजल से 2.25 लाख तक के वादे आ चुके हैं और अभी बहुत से ममालिक की तरफ से आ रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह 2.5 लाख से 3 लाख तक तो आसानी से ये वादे पहुंच जाएंगे। 1.5 लाख की ज़रूरत थी बुनियादी मशीनरी के लिए, लेकिन उसके अलावा उसकी इंस्टॉलेशन, उसके माहिरीन की तैयारी और फिर महाना अखराजात के लिए हमें बताया गया था कि एक बड़ी रकम की ज़रूरत पेश आएगी, तो अल्लाह ताला ने ख़ुद ही उसका इंतज़ाम फरमा दिया। जो जायद रकम है उसको हम इस तरह इस्तेमाल करेंगे कि उसके उसकी महाना आमद इस प्रेस के सारे अखराजात के लिए इंशाल्लाह कफील हो जाएगी। कोई हिस्सा ऐसा नहीं है जिस तरफ नज़र जाती हो और ख़ुदा ने वहाँ नई वसूतें अताना फरमा दी हों। मशरक़ी यूरोप में खुदा ने तबलीग के नए रास्ते खोल दिए हैं, नई नई कौमों में नए रास्ते खोल रहा है। चुनाचे एक इश्तराकी मुल्क से एक तातारी प्रोफेसर ने बैत की है और बहुत ही मुखलिस हैं वो और बहुत तालीम याफ्ता। वो अपनी यूनिवर्सिटी में मजहबी अमूर के वो एक सनद समझे जाते हैं और इत्तेफाक से बैत करने से पहले उनको ये काम मिला था कि मजाहब के तारुफ पर वो एक किताब लिखें। चुनाचे उन्होंने हमें लिखा है कि अब बताओ फिर क्या है इस्लाम और अहमदियत क्या है, अब वो जो कुछ कहोगे वही लिखा जाएगा। तो हैरत है कि किस तरह खुदा ताला अपने फजल से ये सामान फरमा रहा है और तातारी लीडर ऐसे हैं जिनसे हमारा अब रबता है, उनके मुतलिक तवक्को है कि अगर वो खुदा ताला के फजल से हकीकी मुसलमान बन जाएं तो उनकी कौम पूरी की पूरी उनके साथ आ सकती है, उसके भी इम्कानात हैं। यूगोस्लाविया से पहली दफ़ा नौजवान ने अपने आप को वक्त किया है तालीम हासिल करने के लिए, उनको महदूद वक्त में इजाज़त मिल सकती है, तो 3 महीने की जो उनको छुट्टियाँ हैं वो यहाँ इंशाल्लाह आके गुजारेंगे और दीनी तालीम हासिल करेंगे और अपने मुल्क में जाकर फिर वो पैगाम पहुँचाएँगे। हंगरी में खुदा ताला के फजल से नया राबता कायम हो चुका है और रूस में खुदा ताला के फजल से नए रवाबित कायम हो चुके हैं, एक राबता नहीं कई रवाबित, और वहाँ से एक बैत तो बराह रास्त लेनिनग्राड से आई थी, उसके बाद अब पता चला है कि वहाँ जगह जगह अहमदी फैले हुए थे जिन्होंने कभी बताया ही नहीं था, लेकिन चूँकि इंग्लिस्तान से राबता नस्बता आसान है इसलिए वो अल्लाह के फजल से अब आते हैं, मिलते हैं, रबता कायम करते हैं, नई हदायतें लेते हैं आके। कोई दुनिया का हिस्सा ऐसा नहीं रहा अब जहाँ खुदा ताला ने अपने फजल से अहमदियत के नफूज के समान पैदा नहीं कर दिए, और ये आजकल के मौलवी चंद बेचारे ये निकले हैं हमारी ज़मीनें तंग करने के लिए कि इन पर खुदा की ज़मीन तंग कर दी जाए, और इनको ये मालूम नहीं है कि कुरान करीम फरमाता है कि ये इनकी तकदीर है, इन पर ज़मीनें तंग की जाएंगी। अपने बंदों पर खुदा ज़मीनें तंग नहीं किया करता, उनके लिए तो वसूतों के वादे ही हैं और हम देख रहे हैं उन वादों को पूरा होते हुए। इनके लिए क्या वादा है? अल्लाह ताला फरमाता है बल मत्ता ना हाउलाए वाबाहुम हत्ता तौला अलैहिमुल उमर अफला यरौना अन्ना नातिल अर्द ननकुसुहा मिन अत्राफिहा अफहुमुल गालिबून। कि हमने इनको मोहलत दी और दुनिया की नेमत दी और इनके आबा के साथ भी यही सलूक हमारा रहा, हत्ता ताला अलैहिमुल उमर, यहाँ तक कि इनका ज़माना लंबा हो गया, पक गए सारे इनके, और ज़माना लंबा हो गया में ये भी बताया गया है कि मोमिन देख रहे थे कि इन पर पकड़ नहीं आ रही, मोमिन देख रहे थे कि इनका ज़माना लंबा होता चला जा रहा है, लेकिन खुदा ताला फरमाता है कि खुद वो लोग जिनको तुम समझ रहे हो कि इनका ज़माना लंबा हो गया है उन पर खुदा ताला ऐसी इलामतें जाहिर फरमा रहा है कि वो खुद अपनी ज़मीन को दिन ब दिन तंग होता हुआ देख रहे हैं। फरमाया अफला यरौना अन्ना नातिल अर्द ननकुसुहा मिन अत्राफिहा अफहुमुल गालिबून।
क्या वो लोग नहीं जानते कि हम हर तरफ से अपना घेरा तंग कर रहे हैं उन पर, उनकी ज़मीनें महदूद करते चले जाते हैं। अफहमुल गालिबून, बस ये कैसे बेवकूफ़ों वाला नतीजा निकाल सकते हैं कि ये गालिब आ जाएंगे। एक तरफ वो हैं जिनके मुतल्लिक़ अल्लाह फरमाता है इन अर्दुल्लाह है वासियतो, यकीनन अल्लाह की ज़मीन, अल्लाह वालों की ज़मीन फैलने वाली ज़मीन है। दूसरी तरफ मुनकरीन की तकदीर ये है कि उनकी ज़मीन तंग होने वाली ज़मीन है और कहते हैं कि हम गालिब आ जाएंगे। इससे ज़्यादा बेवकूफ़ी और क्या हो सकती है। बस आपको मुबारक हो, जिनके गम भी मुबारक हैं, जिनकी खुशियाँ भी मुबारक हैं, जिनके खौफ भी मुबारक हैं और जिनकी उम्मीदें भी मुबारक हैं। और हर हाल से गुजर कर हम गवाह हैं, हम शाहिद हैं कि हमने अल्लाह ताला के फजल से नई रहमतें खुदा ताला से हासिल की हैं और नई बरकतें अल्लाह की तरफ से हासिल की हैं। और इस सब पर मुस्तजाद ये कि खुदा का वादा है और खुदा की उंगली इशारे कर रही आसमान से कि ऐ मेरे बंदो, जिन्होंने सब्र किया मैं तुम्हें बेहिसाब अजर दूंगा और तुम्हारी हर जहत से तुम्हारी ज़मीन फैलती चली जाएगी और उसमें नई वसूतें उसे अदा होती चली जाएंगी। और अपने मुखालफिन को देख कर एक लम्हा के लिए भी मायूस ना होना कि उनकी उम्र ज़रा लंबी हो गई, क्योंकि खुदा कहता है कि वो खुद जानते हैं कि उनका ज़माना मिटता गुजरता चला जा रहा है तेज़ी से और उनकी ज़मीनें तंग होती चली जा रही हैं। खुदा की तकदीर का घेरा रोज़ बरोज़ उन पर ज़्यादा तंग हो रहा है। बस जहाँ ये बातें हमारे दिल में नए हौसले अता करती हैं, हमें नए इत्मीनान बख्शती हैं, वहाँ शुक्र की तरफ भी तो तवज्जो दिलाती हैं। इसलिए कसरत से खुदा ताला का शुक्र करें, दिन रात खुदा का शुक्र करें, क्योंकि खुदा ताला का ये भी वादा है कि शुक्र करोगे तो फिर मैं मज़ीद बढ़ा दूँगा। ये भी एक जहत है वसत की। तो शुक्र करके देखें, फिर देखें कि अल्लाह ताला किस तरह उस शुक्र के नतीजे में भी आपको नई वसतें अता फरमाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر